शाह की जानब से असला आज का जो अमल वजीफा मैं लेकर आया हूँ आपके लिए वो आपने मेरे टाइटर और थमनेर से पार भी लिया होगा अंदाजा भी लगा लिया होगा कि इंतहाई पावरफुल अमल यहाँ कुरान पाक की पहली सूरत पड़ी वहां दौलत बरसना शुरू तरीका जान लेने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट्स करें लाइक करें शेयर करें यह भी सदका इजारिया में आ जाता है किसी का भला हो जाएगा मेरे बहन भाइयों कुरान मजीद एक लारेब किताब है जो अल्लाह का दिया हुआ हम सब इंसानों पर एक अनमोल तोहफा है ऐसा तोहफा कि जो जान गए उन्होंने पा लिया जो ना जान सके वो सुबह भटकने के मायूस होने के उनके पास कुछ नहीं रहता अल्लाह पाक ने कुरान मजीद हमारे लिए हिदायत के लिए भेजा है हमारे लिए हिदायत का सरचश्मा है अल्लाह पाक ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद भेजा कि हम लोग इससे फायदा उठा सकें हमारी जितनी भी सख्त से सख्त परेशानियाँ हों हम कुरान मजीद को साथ रखें कुरान मजीद से फायदा उठाएं इनशाला हमारी सख्त से सख्त परेशानियां खत्म हो जाएंगी बंदा जितना मर्जी काम में हो जितनी मर्जी तकलीफ में इन्शा इन्शा आल्ला आल्ला हो इन वो परेशानियां भी खत्म हो जाएंगी बंदे को चाहे वो दिल का मरीज हो चाहे वो रिज की तंगी में हो चाहे उसको किसी भी किस्म की मुसीबत हो बलाओ आफत हो कुरान मजीद का स... दामन पक्ले कुरान कुरान-मजीद को पक्ले उसकी हर तरह की परेशानियाँ, हर तरह की तकलीफें हर तरह के मसले मसैब सब कुछ खत्म हो जाएंगे दोस्तों ये वो वजीफा है जो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्ला खातमनबीन की जुबान अकदर से निकला है ये वो वजीफा है जो हम सब जानते हैं कि कुरान पाक की एक ऐसी दुआ कि जो हम नमाज में भी पढ़ते हैं और तरीक़ार अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ कुरान पाक की आपने सूरत पढ़ी दौलत बरसना शुरू हो जाएगी उन्होंने अपने ऊपर एक ज़ोरदार आवाज़ सुनी उन्होंने अपना सर उठाया फिर फरमाया ये आसमान ये का एक दरवाज़ा है जो आज से पहले कभी नहीं खुला फिर फरमाया ये एक फरिश्ता है जो आज से पहले जमीन पर कभी नहीं उतरा फिर उस फरिश्ते ने आपको सलाम किया और दो नूरों की खुशखबरी दी और कहा ये दो नूर आप ही को दिए जा रहे हैं आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए सुबह अल्लाह एक सुरह फातिहा और दूसरी सुरह आल बकरा की आखिरी आयात आप जब कभी इन दोनों में से कोई कलम तलावत करें तो आपको तलब जरूर अता की जाएगी जिसके बाद दुआ कबूल होती है सही मुस्लिम की रवायत है जिससे पता चलता है कि सूर फातिया कितनी अजीम सूरत है कुरान पाक में आता है कि हमने आपको सात बार बार धुराई जाने वाली आयत अता किया है और इससे मुराद सूर फातह है और एक और हदीस जो बुखारी की है आप फरमाते हैं हजरत अबू से यानी एक से फरमाया मैं तुझे कुरान की ऐसी सूरत बताऊंगा जो कुरान की सब सूरतों से बढ़कर है और वो है सूर फातहा सुबहान हजरत हुरैरा फरमाते हैं कि आपने फरमाया सूरत अलहमद उमुल कुरान उमुल किताब और दुराई हुई सात आयात हैं इस सूरत का नाम अशा भी है सुबह अल्लाह रेस्क के लिए सुर फातह का ये अमल करें हम मैं आज आपको एक ऐसा पावरफुल वजीफा बताने जा रहा हूँ अगर आप माली तौर पर बहुत ज्यादा तंग दस्ती का सामना कर रहे हैं या आप बेरोजगार हैं आपने सबसे पहले अवल आखिर दरुद इब्राहिमी ग्यारह ग्यारह मरतबा पढ़ने है। जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं सुबहान्ला वो सबको आता है के सबसे पहले अव्वल शुरू में और आखिर आखिर में ग्यारह ग्यारह मरतबा द्रूदे इब्राहिमी पढ़ना है उसके बाद आपने नबे मरतबा सूरा फातिया को पन्ना नब्बे मरतबा मीन नाइनटीन टाइम्स नाइनटी टाइम्स नबे मरतबा आपनेूर फातः पढ़ना है इससे पहले शुरू में ग्यारह मरतबा द्रूद्रीमी और आखिर में भी ग्यारह मरतबा द्रूद्री जब नबे मरतबा पढ़ने इस को पढ़ने से पहले हर मरतबा आपने बसमिल्ला पढ़नी है मतलब बसमिल्ल राहीीम आदबालमीन ऐसे शुरू करना है और फिर अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करें दूसरे दिन आपने फिर अव्वाल आखिर दस दस मरतबा पहले आपने ग्यारह ग्यारह मरतबा था पहले दिन अब दूसरे दिन ग्यारह ग्यारह मरतबा आपने दरुद इब्रहिम ही पढ़ने है। और दरमियान में इसी मरतब सूरा फातर को पढ़ना मतलब अस्सी मरतबा पहले नवे मरतबा था अब अस्सी मरतबा हो गई है फिर तीसरे दिन आपने नौ नौ मरतबा अव्वल आखिर दरूद इब्राहिमी को पन्ना है और दरमियान में सत्तर मरतबा सूरह फातिहा को पन्ना है मतलब सेवनटी टाइम चौथे दिन आपने आठ आठ मरतबा अवल व आखिर दरूद इब्राहिमी और, और दरमियान में साठ मरतबा आपने सूरह फातिहा को पढ़ना है और पाँचवें दिन आपने अव्वल और आखिर सात सात मरतबा दरुद इब्राहिमी और दरमियान में पचास मरतबा सूरह फातिह को पढ़ने और आपने इसी तरह बाकी दिनों सुन भी इसी तरह एक बार दरूद और दस मरतबा सूरह फातह कम कर के पन्नी है और आखिर अल्लाह के हजूर रो कर दुआ मांगनी है इन शह आपकी मुश्किल आसान हो जाएगी आपकी जो भी परेशानी है जो भी तकलीफें हैं वो सब परेशान हो जाएगी खत्म हो जाएगी <coughs> एक मरतबा फिर तरीका गौर से सुन लें के सबसे पहले आपने ग्यारह ग्यारह मरतबा एलेवन एलेवन टाइम द्रूद इब्राहिमी पढ़ना है जो हम नमाज़ में पढ़ते हैं इसके बाद नब्बे टाइम नाइन्टी टाइम आपने सूरह फातह को पढ़ना है पहले दिन फिर उसके बाद अगले दिन आपने ये करना है और याद रखिएगा कि सूर्य फातह को पढ़ने से पहले हर मरतबा आपने बसमिल्ला भी लाजमी पढ़ना है बसमिल्ला से शुरू करनी है सुरह फातह फिर दूसरे दिन आपने इसी तरह अब पहले आपने 11 मरतबा किया था अब एक दिन कम करके आपने 10 मरतबा कर देना उसे और फातहा को आपने अब उधर से एक मरतबा कम किया और इधर से 10 मरतबा आपने कम करना मतलब पहले 90 था अब 90 से 80 की तरफ 80 टाइम आपने सूर्य फात्या पढ़नी है फिर उसके बाद आपने अगले दिन नाइन टाइम्स आपने दरुद इब्राहिमी पढ़ना है नौ मरतबा और साथ में सेवेंटी टाइम सत्तर मरतबा सूर है चौथे दिन आपने इसी तरह नाइन से एट की तरफ आ जाएंगे और मतलब इब्राहिम दरुद इब्राहिम पढ़ना है और दरमियान में साठ मरतबा सूर है पाँचवें दिन आपने इसी तरह अव्वल व आखिर सात सात मरतबा दरुद इब्राहिमी पढ़ना और दरमियान में पचास मरतबा सुरह फातह को पढ़ना है इसी तरह आपने बाकी दिन भी आपने क्या करना है एक मरतबा मतलब एक द्रुद इब्राहिमी काम करते जाना है और उधर से दस मरतबा शुरफातः काम करते हुए आपने ये मुकम्मल करना है दुआ के लिए हाथ उठा लें या बार ताला हमें मांगना नहीं आता बिन मांग ही आता फरमा बार एला हमारे दिनों के रात तो बेहतर जानते हैं हमसे जो गलतियाँ कुतायाँ हो गई हो माफ़ कर या बार अपनी ज़ात के अलावा किसी के पर मोहताज न कर हमें अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर हमारी परेशानी ख़त्म कर मुश्किल आसान कर परेशानी खत्म करो आमीन या رب العالمین गोसप एंटरटेनमेंट फाइव को सब्सक्राइब करें बेल उनको प्रेस करें फिर साजिद हुसैन शाह की जानिब से अस्सलाम वालेकुम शेयर करें लाइक करें बहुत